हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ, अगर आपका कीबोर्ड का कोई भी बटन काम करने नहीं लगता तो इसको किस प्रकार आप लोग फिक्स कर सकते हैं। तो जो मेरा कीबोर्ड है जो काफ़ी बटन अच्छे से काम कर रहा है और कुछ बटन है जो मेरा नहीं काम कर रहा है। जैसे इसमें मेरा जो बटन कर रहा है ए वाला नहीं काम कर रहा है और बाकी ये वाला नहीं काम कर रहा है। जो इतना सारा बटन है ए और ये नहीं काम कर रहा है और बाकी सारा मेरा इसमें बटन है जो काम कर रहा है। तो इसका जो प्रॉब्लम होता है, कभी कभी आपका ज़्यादा डस्ट आ जाता है कीबोर्ड में, उसके वजह से भी होता है। तो देख सकते हैं जो मेरे कीबोर्ड में काफ़ी डस्ट आ चुका है, मॉइस्चराइज आ चुका है, जिसके वजह से बटन काम करना बंद कर देता है या कोई और फॉल्ट होता है जिसके वजह से भी आपका एक कीबोर्ड में बटन जो आप प्रेस करते हैं तो वहाँ पर आप लोग को कंप्यूटर में नहीं वर्क करता है। तो इसका सोल्यूशन किस प्रकार आप लोग कर सकते हैं, तो इसका मैं फुल क्लीनिंग करने वाला हूँ। क्लीनिंग करके मैं देखूँगा ये प्रॉब्लम मेरा फिक्स होता है कि नहीं। आपका अगर इस प्रकार से इशू है, इस प्रकार कर सके देखिए अगर आपका भी इशू सॉल्व होता है या नहीं। तो चलिए फिलहाल मैं ये सारा अपना कीबोर्ड का ओपन कर लेता हूँ। तो इसके लिए मुझे ये साइड इसका सारा स्क्रू ओपन करना पड़ेगा। उसके बाद मैं इसका जो भी अंदर सारा क्लीनिंग कर दूंगा डस्ट को। उसके बाद मैं फिक्स करके देखता हूँ ये सही होता है या नहीं। तो देख सकते हैं जो मेरा सारा स्क्रू है इसे मैं फिलहाल मैं इसे रिमूव कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं मैं इसका क्लीनिंग कर दिया। अब इसे टेस्टिंग करने के बारे। तो चलिए मैं अपना कंप्यूटर पीसी के पास जाता हूँ और इसे टेस्ट करता हूँ। जो मेरा फॉल्ट था बटन में वर्क नहीं कर रहा था वो वर्क कर रहा है कि नहीं। तो चलिए मैं इसे चेक कर लूँगा।